सहेली आपका जूड़ा कितना अच्छा है। अरे इसे हाथ मत लगाना, ये गंदा हो जाएगा। अरे ये तो मेरी मम्मी को बहुत ज़्यादा गरीब समझ रही है। अरे मैं खराब डब्बक को उठा के इसे इतना अच्छा जूड़ा बना दूंगा जिसे देखकर आप लोग चौंक जाओगे। मैं पहले इस पर एक हारी खींच देता हूँ, इसके बाद में इसे कलर कर लेता हूँ। जब तक जूड़ा बनना है तब तक आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में पार्ट 2 जरूर लिखें। थोड़ा सा और समय बाकी रह गया जूड़ा बनने में। पर दिखाई नहीं दे रही। आज तो गुड़िया को मैं छोड़ूंगा नहीं। अरे अब तो जूड़ा बन गया। अरे मम्मा का भी इंतजार करता हूँ। अरे मम्मा आ गई। अरे मम्मा यहाँ पर बैठो। क्या हुआ बेटा? अरे मम्मा ये देखो आपका जूड़ा। अरे बेटा ये कितना